हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल किचन कुंज। मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग। आज मैं कच्ची हल्दी और कुछ ड्राई फ्रूट्स मिलाकर घरेलू औषधि बनाने जा रही हूँ, जो ठंड के समय में सर्दी, जुकाम, एलर्जी और कमर घुटने के दर्द में बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। साथ ही इम्यूनिटी बढ़ाने में भी बहुत कारगर है। अगर हम अपना इम्यूनिटी मजबूत रखेंगे तो ऑब्वियसली एलर्जी का शिकार कम होंगे। एक कच्ची हल्दी की औषधि लोग पहले के ज़माने में बनाते थे, खाते थे और अपनी इम्यूनिटी को मजबूत रखते थे। आज भी इसकी ज़रूरत है और लोग इसका महत्व समझने लगे हैं। ये हल्दी की घरेलू औषधि बनाना मैं अपनी माँ से सीखी हूँ, क्योंकि मैं भी एलर्जी का शिकार बहुत जल्दी होती हूँ और अपना इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इसका सेवन करती हूँ। तो सोची क्यों ना आप लोग के साथ भी शेयर करूँ। तो चलिए मैं बनाती भी जाऊंगी और आप लोग को बताती भी जाऊंगी। मैंने 300 ग्राम कच्ची हल्दी लिया है, जिसे अच्छी तरह से चम्मच की सहायता से छील लिया है। ये हल्दी कहीं भी सब्जी मंडी में मिल जाएगी। देखिए, ये हल्दी इस तरह की होती है। आप इसे चाकू की सहायता से भी छील सकते हैं। तो मैंने सारी हल्दी को इस तरह से छीलकर धोकर साफ़ कर लिया है। अब हम इसे छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिए हैं। हल्दी गुणों का भंडार है, ये तो आप सभी लोग जानते होंगे। दूसरी चीज़, मैंने 300 ग्राम छुहारा लिया है। छुहारा तो खुद में एक औषधि है, क्योंकि इसमें कैल्शियम, आयरन, कॉपर, जिंक, फास्फोरस, पोटेशियम, विटामिन B12, B6 सब पाया जाता है। यह स्किन और बालों के लिए भी अच्छा होता है। इसे खाने से बोन्स मजबूत होता है। सर्दी जुकाम में बलगम बाहर निकालने का काम करता है और खून की कमी को भी दूर करता है। मैंने इसे 4-5 घंटे के लिए पानी में डालकर फूलने के लिए छोड़ दिया था। मैंने 100 ग्राम बादाम लिया है। बादाम मल्टीविटामिन्स की तरह होता है। इसमें प्रोटीन, मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके सेवन से बोन्स हेल्दी होता है, याददाश्त तेज और स्किन भी बेहतर होता है। हमने इसे भी पानी में फूलने के लिए डाल दिए थे। हमने 50 ग्राम मुनक्का लिया है। मुनक्का के सेवन से कब्ज में बहुत फ़ायदा होता है। एनीमिया में फ़ायदा होता है, क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। मुनक्का गठिया के रोग में भी निजात दिलाता है। जिसे घबराहट होती है, नींद नहीं आती है, उसके लिए भी फ़ायदेमंद है। तो हमने इसे भी पानी में फूलने के लिए डाल दिए थे। 4-5 घंटे हो गए हैं और ये सारे ड्राई फ्रूट्स फूल गए हैं। तो पहले हम छुहारे को कट करके सारे बीज को निकाल देंगे और बादाम का छिलका उतार देंगे। उसके बाद मुनक्के में भी बीज होता है, तो उसे भी हम इस तरह से निकाल देंगे। तो देखिए, मैंने सारे सामग्री को इस तरह से साफ़ करके रख लिए हैं और अब मैं इन सारे सामग्री को अलग अलग ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। हम 100 ग्राम खसखस लिए हैं। खसखस में जिंक होता है, जो खांसी, सर्दी, यहाँ तक कि अस्थमा का भी रामबाण औषधि है। खसखस सांस संबंधी रोग को भी दूर करता है। हम खसखस को पानी में नहीं डाले थे, हम खसखस को सूखा ही ग्राइंड कर लेंगे। हमने 25 ग्राम सौंठ लिया है, यानी ड्राई जिंजर। उसे भी हम खल में कूटकर ग्राइंडर में ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। अगर सौंठ ना मिले तो आप 100 ग्राम जिंजर यानी अदरक पीसकर डाल दीजिए, उससे भी काम चल जाएगा। 1 चम्मच कलौंजी और 1 चम्मच जीरा लिए हैं। और जिस पानी में हम ड्राई फ्रूट्स को फूलने दिए थे, उसे फेंकेंगे नहीं, उसे छान कर रख लेंगे, जो कि ड्राई फ्रूट्स ग्राइंड करने के टाइम में काम आएगा। हम सारे सामान को एक एक करके ग्राइंड कर लिए हैं।
तो चलिए अब हम बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। कढ़ाई गर्म हो गया है तो हम उसमें 2 चम्मच घी डालेंगे और कुछ ड्राई फ्रूट्स काजू और बादाम लिए हैं उसे भून लेंगे। काजू बादाम भुन गया है। अब हम बचे हुए घी में करीब 50 ग्राम सरसों का तेल डालेंगे और थोड़ा घी डालेंगे और गर्म होने पर हम 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच जो कलौंजी था उसको डाल देंगे। जब दोनों चटक जाएंगे तो हम उसमें पीसी हुई हल्दी को डाल देंगे और 2 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे ताकि हल्दी का कच्चापन खत्म हो जाए। उसके बाद हम पीसे हुए छुहारे को डालेंगे और उसे भी मिलाकर 2 मिनट तक भूनेंगे और फिर हम उसमें पीसे हुए बादाम और मुनक्के को डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे और फिर हम पीसे हुए खसखस और खसखस में हम 2 चम्मच सूंठ का पाउडर भी मिलाया है उसे भी डाल देंगे और डालकर हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इससे घी और तेल सेपरेट ना होने लगे। हम 100 ग्राम घी और 100 ग्राम सरसों का तेल लिए थे तो बचा हुआ घी और तेल को भी इसमें डाल देंगे ताकि सामग्री अच्छे से भून जाए और जले नहीं। हमने इसमें डालने के लिए 500 ग्राम भेली वाला गुड़ लिए हैं। आप कोई भी गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड़ में बहुत सारे मिनरल्स होते हैं। गुड़ आंत को भी हेल्दी रखता है, इसलिए ये औषधि चीनी में नहीं गुड़ में ही बनाया जाता है। और गुड़ को मेल्ट होने के लिए और हल्दी को पकने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे करीब 200 ml, जिससे गुड़ भी मेल्ट हो जाएगा और हल्दी भी पक जाएगा। और अब हम इसमें कटे हुए नारियल को डालेंगे। वैसे नारियल में भी बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, लेकिन हम इसे इसमें टेस्ट के लिए इस्तेमाल किए हैं। और अब हम इसे चला कर तब तक पकाएंगे जब तक कि सारे पानी सूख न जाए और घी और तेल सेपरेट होने लगे। हमने भुने हुए ड्राई फ्रूट्स को कट कर लिया था तो कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को डाल देंगे। हमने आधा ही भुने हुए ड्राई फ्रूट्स को डाला है क्योंकि हमें ड्राई फ्रूट्स कुछ ज़्यादा लग रहा था। और इसे अच्छे से मिलाकर 1 मिनट तक पकाएंगे। सामग्री से घी और तेल सेपरेट होने लगा है और थिक भी हो गया है। तो लीजिए, कच्ची हल्दी और ड्राई फ्रूट्स की सहायता से बना हुआ औषधि बनकर तैयार हो गया है। तो इसे आप लोग भी बनाकर खाइए और अगर 15 दिन में फ़ायदा ना लगे तो मेरे वीडियो को बेशक लाइक ना करें, और अगर फ़ायदा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस औषधि को 2 चम्मच डेली खाया करें। इस औषधि को बच्चे, बूढ़े, जवान किसी भी एज के लोग खा सकते हैं। आज के लिए इतना ही, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर। जय हिंद।